नमस्कार दोस्तों सूखे खजूर को छुहारा कहते हैं। पौष्टिकता से भरपूर छुहारा गर्म तासीर का होता है, इसलिए सर्दियों में इसकी उपयोगिता अधिक बढ़ जाती है। हालांकि इसका सेवन किसी भी मौसम में किया जा सकता है। छुहारे का सेवन शरीर को मजबूत बनाता है। तो दोस्तों आइए जानते हैं छुहारे खाने से शरीर को क्या क्या लाभ प्राप्त होते हैं। दोस्तों गर्म तासीर का छुहारा सर्दी और जुकाम में बहुत ही फायदेमंद होता है। अगर आपको सर्दी और जुकाम जल्दी हो जाता है तो सर्दी आने से पहले आप छुहारे का सेवन करना शुरू कर सकते हैं। आप दिन में 4 से 5 छुहारे दूध में डालकर ले सकते हैं, इससे आपको बहुत फायदा होगा। छुहारे खाने से फेफड़ों और छाती को शक्ति मिलती है और साथ ही साथ श्वास के रोगों में लाभ प्राप्त होता है। शरीर को मजबूत बनाने के लिए 2 से 3 छुहारे 500 ग्राम दूध में देर तक उबालें। जब दूध आधा रह जाए तो उसमें मिश्री डालकर उसका सेवन कर लें। सुबह शाम 2 छुहारे चबाकर खाने से और हल्का गर्म पानी पीने से कब्ज दूर होती है। इसके अलावा छुहारे और किशमिश खाने से भी कब्ज दूर होती है। शुगर के मरीज जिन्हें चीनी मिठाई आदि मना हो, वह लोग सीमित मात्रा में खजूर का हलवा बनाकर खा सकते हैं। खजूर में किसी भी तरह के हानिकारक गुण नहीं होते जो कि गन्ने से बनी चीनी में होते हैं। जिन लोगों को ब्लड प्रेशर की शिकायत रहती है, ऐसे लोग 3 से 4 छुहारे गर्म पानी में धोकर गुठली निकाल लें। इन छुहारों को गाय के दूध में उबाल कर खाएं। इस दूध को सुबह शाम पीने से कुछ ही दिनों में लो ब्लड प्रेशर की बीमारी दूर हो जाती है। छुहारे की गुठली को पानी में घिसकर सिर में लगाने से सिर की जुएं और लीखें मर जाती हैं। अगर आप दुबले पतले हैं तो छुहारा जरूर खाएं। इससे शरीर का पतलापन दूर होता है और वजन को बढ़ाने में मदद मिलती है। लेकिन अगर आप पहले से ही मोटापे के शिकार हैं तो इसका उपयोग सावधानी पूर्वक ही करें। दोस्तों दमा यानी कि अस्थमा की बीमारी में छुहारा खाना बहुत ही फायदेमंद होता है। रोजाना सुबह शाम 2 छुहारे चबा चबा कर खाने से कफ बाहर निकल जाता है, इसलिए छुहारा खाने से फेफड़ों से बलगम बड़ी ही आसानी से बाहर निकल जाता है, जिससे दमा के मरीजों को काफी लाभ प्राप्त होता है।